और सच में हुआ था, ये मैं तेरे को बता रहा हूँ। तो वहां पे से वो खड़ा हुआ है और मैंने ऐसे गुलेल लिया और दे के मैंने उसको मारी है। उसको लगा तो किसी और ने मारा, वो उस पे भिड़ गया। ओ भाई साहब। क्या हो गया? यार भाई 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 मेरे फेफड़े